Nidhi, please pick up the phone. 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 वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले जाता है। और आप हमें कमेंट करके बता सकते हो आपको कौन सा पार्ट हमारी वीडियो में अच्छा लगा, कौन सा पार्ट अच्छा वीडियो में नहीं लगा। तो हम आपके लिए और अच्छी सी रिंगटोन बना के दे देंगे, तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। और जैसे कि आपको रिंगटोन चाहिए वैसा, और अगर आप लोगों को भी अपना नाम की रिंगटोन बनाना है तो आप हमें कमेंट जल्दी से कर दीजिएगा और अपना नाम टाइप कर दीजिएगा, तो आपके लिए वो अगले दिन या उसी दिन वीडियो प्रोवाइड कर दें अपने चैनल पर। और बेल आइकन कॉल पर करके रखना, इसलिए हम आपको जब वीडियो बनाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच ही जाएगा। और ऐसी ही रिंगटोन की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आप लोगों को जैसे अपने आपके बच्चे हैं या फिर कोई भी भाई बहन है तो आप लोगों को उनके भी नाम की रिंगटोन बनानी है, जैसे छोटे बच्चे होते हैं उनके नाम की रिंगटोन बनाई तो हम उनके लिए भी रिंगटोन बढ़िया सी बना के दे देंगे। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपको नोटिफिकेशन पहले मिल जाएगा। चलो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।